यही वो मेंशन है जहाँ मेरा बचपन बीता और साल के इस मौसम में यहाँ आना मुझे बेहद अच्छा लगता है। ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, सेलिब्रेशन के लिए इट्स ब्यूटीफुल। आज मेरे बेटे ईशान का बर्थडे है, इसीलिए हम यहाँ आए। लेकिन कुछ महीने पहले तक मैं इसकी पार्टी करने का सोच भी नहीं सकती थी, क्योंकि बदलते मौसम के कारण इसको कफ का प्रॉब्लम हो जाता था और कफ मेडिसिन इसके किसी काम की नहीं थी। मैंने इसका इलाज ढूंढना शुरू किया, हेल्थ बुक्स पढ़ी, इंटरनेट पे भी सर्च किया, दोस्तों से बात की। तभी मुझे livweather.com का पता चला और उसके बाद तो जैसे मेरी ज़िंदगी ही बदल गई। इसमें वो सब कुछ था जो मुझे चाहिए था। इतने सारे कफ दूर करने के कारगर उपाय, वो भी बिना साइड इफ़ेक्ट के। मेरे लिए इलाज में सबसे महत्वपूर्ण ये है कि अब वो बीमारी दोबारा ना हो। और livweather.com पे डॉक्टर लोकेटर और स्टोर लोकेटर भी है, जहाँ से मैं कभी भी डॉक्टर से सलाह और अपने नज़दीकी स्टोर का पता करके वहाँ से दवाई ला सकती हूँ। डाबर के पास कफ रिलीफ प्रोडक्ट की एक कंप्लीट रेंज है। आयुर्वेद, भारत का सदियों पुराना विज्ञान, बस एक बटन दबाते ही। इट्स अमेजिंग ना।